एक दिन मिन्नी बिल्ली गली में दूध पी रही थी। तभी वहां टॉमी कुत्ता आया। मिन्नी डर गई। अरे, अब तो ये मुझे भगा देगा। लेकिन टॉमी बोला, अरे नहीं, मैं बस तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूँ। मिन्नी ने कहा, दोस्त? पर बिल्ली और कुत्ता तो दुश्मन होते हैं। टॉमी हंसते हुए बोला, किसने कहा? हमने तो कभी कोशिश ही नहीं की। दोनों ने खेलना शुरू किया। मिन्नी पेड़ पर चढ़ी, टॉमी नीचे से पकड़म पकड़ाई खेलने लगा। फिर दोनों ने मिलकर दूध और बिस्किट बांट लिए। कुकी। शाम को जब बाकी जानवरों ने देखा तो सब बोले, वाह, बिल्ली और कुत्ता भी दोस्त हो सकते हैं। मिन्नी मुस्कुराई, दोस्ती दिल से होती है, जात से नहीं। सीख। सच्चे दोस्त वो होते हैं जो एक दूसरे को समझते हैं, भले ही वो अलग हो। 5।